Good morning, students. In our last class, we have discussed the equations of rotational motion, right? Unko humne derive bhi kiya tha with the algebra method. Now, today we are going to derive all these three equations of motion by calculus method, okay? So, this is the most important topic of the chapter. To derive the expression, to derive the equations of rotational motion by calculus method. So we know that there are three equations of rotational motion. Omega is equals to omega naught plus alpha t. The second equation is theta is equals to omega naught t plus half alpha t square. The third equation is omega square is equals to omega naught square plus 2 alpha theta. So these were the three equations of the three equations of rotational motion. All the three equations we need to derive, right? So first of all, we will derive our first equation of motion, that is omega is equals to omega naught plus alpha t. The procedure to derive all these three equations will be same as what we have done in case of the equations of kinematics, right? जो प्रोसीजर है वो सेम रहने वाला है. फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, वी नो दैट अल्फा इज इक्वल्स टू डी ओमेगा बाय डी टी, दैट इज द एंगुलर एक्सेलरेशन इज इक्वल्स टू द एंगुलर वेलोसिटी अपॉन में टाइम. ऑल्सो डी ओमेगा इज इक्वल्स टू अल्फा डी टी. यहां से आपके पास वैल्यू आ गई d omega is equals to alpha dt, that thing you have got from here. हमने इस dt को इधर भेज दिया और कुछ नहीं किया. Now since this is the value of instantaneous value of omega n time, अगर मैं पूरी values की calculate करना चाहूँ for the whole angular velocity if I need to derive, so I have to integrate the equation, right? तो मैंने integrate कर दिया and I will get d omega is equals to integration of alpha dt. This thing I have got from here. Since यहाँ पे आपने integration किया है तो आपको limits भी apply करनी पड़ेंगी. In omega की limits हमने ले ली from omega naught to omega, that is initial angular velocity to final angular velocity. Time की unit की बात करें तो time की हमने limits ले लेंगे 0 to t. We know that integration of d omega will be omega. ऑल्सो जो लिमिट्स हैं वो मैंने एज इट इज पुट कर दी. यहाँ पर जो अल्फा है वो बाहर आ जाएगा बिकॉज इट इज अ कॉन्स्टेंट टर्म एंड इंटीग्रेशन ऑफ डी टी इज टी एंड आपने ऐसा का ऐसा लिख दिया जो उसकी लिमिट्स हैं वो, दैट इज फ्रॉम जीरो टू टी वी हैव रिटर्न. यहाँ पर अगर मैं लिमिट्स अप्लाई कर दूँ सो दैट आई विल गेट अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, दैट इज ओमेगा माइनस ओमेगा नोट इज इक्वल्स टू alpha into upper minus lower, that is t minus 0, or you will get omega is equals to omega node plus, you will get omega minus omega node is equals to alpha t, or jab ye omega udhar chala jayega, so that we will get omega is equals to omega node plus alpha t. So this will be the first equation of the rotational motion that you have got from here, right? That is v is equals to u plus at ko hi rotational motion ke terms mein humne derive kar diya and we have got our first equation of motion, that is omega is equals to omega naught plus alpha t. Now agar hum yahan second equation derive kare, so how we can derive the second equation, that thing also we are going to see here. Here we are going to derive our second equation, that is this, right? So इसको कैसे derive करेंगे वो समझते हैं. First of all students, I know that the angular velocity is equals to angular displacement upon my time. So angular velocity is equals to angular displacement d theta upon my the time I have written dt, right? Also एक चीज मुझे पता है that ओमेगा इज इक्वल्स टू ओमेगा नोट प्लस अल्फा टी बाय द फर्स्ट इक्वेशन. मुझे ये चीज भी पता है दैट ओमेगा इज इक्वल्स टू ओमेगा नोट प्लस अल्फा टी.
I have written v naught. इस dt को अगर मैं इधर भेज दूं तो I will get d theta is equals to omega into dt. यहाँ पे अगर मैं इस omega की value put कर दूं so that I will get d theta is equals to omega naught plus alpha t into dt, right? एक काम कर सकते हैं, ये जो है ये d theta की value है, मतलब small amount of angular displacement की value है. अगर मुझे पूरी value calculate करनी है so I have to integrate both these equations, right? हम इन दोनों equations को integrate कर देंगे, और जब हम इन दोनों equations को integrate करेंगे तो हमको यहाँ पे limits apply करना भी ज़रूरी है. I know that the limit for theta can be given as from 0 to theta as well as time की जो limit हो जाएगी वो 0 to t. Now इंटीग्रेशन ऑफ सबसे पहले यहाँ पे जो इंटीग्रेशन है वो दोनों टर्म्स के साथ हमने सेपरेट कर लिया, दैट इज ओमेगा नॉट डी टी प्लस इंटीग्रेशन ऑफ जीरो टू टी अल्फा टी डी टी, राइट. एक चीज और हम यहाँ पे कर सकते हैं कि जो अल्फा है सिंस वो कांस्टेंट है तो मैंने उसको इंटीग्रेशन से बाहर निकाल लिया एंड आई हैव गॉट दिस टर्म, राइट. अब हम सिंपली इंटीग्रेट कर सकते हैं, इंटीग्रेट ऑफ डी थीटा इज थीटा और उसके लिमिट्स होती है फ्रॉम जीरो टू थीटा, तो दैट आई हैव रिटन. ऑल्सो यहाँ से ओमेगा नॉट भी जो है वो कांस्टेंट है तो उसको भी हमने इंटीग्रेशन के बाहर लिख दिया एंड इट विल बी ओमेगा नॉट. इंटीग्रेशन ऑफ डी टी इज व्हाट टी और लिमिट्स हो गई फ्रॉम जीरो टू टी प्लस अल्फा एज इट इज इंटीग्रेशन ऑफ टी डी टी. इंटीग्रेशन ऑफ टी डी टी हो जाएगा टी स्क्वायर बाय टू. ऑल्सो जो लिमिट्स हैं वो कितनी हो जाएंगी फ्रॉम जीरो टू टी. सो हमने सारी वैल्यूज जो है वो जस्ट एज इट इज पुट कर दी हैं, लिमिट्स अप्लाई कर देंगे. अपर माइनस लोअर दैट इज थीटा माइनस जीरो इज इक्वल्स टू ओमेगा नोड टी माइनस जीरो प्लस अल्फा एज इट इज इट विल बी टी स्क्वायर बाय टू माइनस जीरो और यू विल गेट थीटा इज इक्वल्स टू ओमेगा नोड टी प्लस अल्फा टी स्क्वायर बाय टू को हम वन बाय टू ऐसे लिख लेते हैं एंड दिस विल बी द सेकेंड इक्वेशन ऑफ रोटेशनल मोशन दैट इज थीटा इज इक्वल टू ओमेगा नॉट टी प्लस हाफ अल्फा टी स्क्वायर. सो ये आ गई हमारे पास हमारी सेकेंड इक्वेशन. अब हम लोग थर्ड इक्वेशन डिराइव करेंगे. सो हाउ वी कैन डिराइव द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, थर्ड एंड द लास्ट इक्वेशन ऑफ रोटेशनल मोशन. सो थर्ड इक्वेशन के लिए भी मुझे पता है दैट अल्फा इज इक्वल्स टू डी ओमेगा बाय डी टी, राइट. एंगुलर एक्सेलरेशन इज इक्वल्स टू एंगुलर वेलोसिटी अपॉन में टाइम. ऑल्सो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन आई एम डिराइविंग हियर, फॉर दिस आई नो दैट डी ओमेगा बाय डी टी, राइट. जो अल्फा इज इक्वल्स टू डी ओमेगा बाय डी टी, इसको मैं ऐसा लिख लेता हूं दैट डी ओमेगा बाय डी थीटा इनटू डी थीटा बाय डी टी, राइट. हमने इसको पार्शियल डिफरेंशिएशन के फॉर्म में लिख लिया है. पार्शियल डिफरेंशिएशन क्या होता है, दिस थिंग यू आर गोइंग टू स्टडी इन क्लास 12th इन मैथमेटिक्स, ओके. जस्ट अभी हम इसको ऐसे समझते हैं कि हमने डी थीटा से मल्टीप्लाई और डी थीटा से डिवाइड कर दिया, राइट. नाउ आई विल गेट अल्फा इज इक्वल्स टू d omega by d theta as it is. Now what is the value of this d theta by dt? d theta by dt होता है angular velocity upon my time, or sorry angular displacement upon my time, that is angular velocity, right? यहाँ पे हमको bracket में mention करना पड़ेगा that we have got this thing from here that d omega is equals to d theta by dt. अब इस d theta को अगर मैं इधर भेज दूँ so I will get alpha into d theta is equals to omega into d omega. दोनों साइड हम इंटीग्रेट कर देते हैं. Since हम इंटीग्रेट कर रहे हैं so we have to put the limits of integration also here. इंटीग्रेशन की लिमिट्स हो जाएंगी ओमेगा के रिस्पेक्ट में आप कर रहे हो तो इनिशियल वेलोसिटी से फाइनल वेलोसिटी तक दैट इज ओमेगा नोट से ओमेगा तक. ऑल्सो d theta की लिमिट्स हो जाएंगी फ्रॉम जीरो टू थीटा. सो हमने जो लिमिट्स हैं वो जस्ट यहाँ पे पुट कर दी हैं. अब इसको अगर हम सॉल्व करें सो ये जो अल्फा है वो कांस्टेंट है तो अल्फा इंटीग्रेशन के बाहर आ गया.
यहाँ पे ओमेगा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो ओमेगा का डिफरेंशिएशन होगा, वो बाहर नहीं आएगा. दिस विल बिकम इंटीग्रेशन ऑफ डी थीटा इज थीटा फ्रॉम जीरो टू थीटा, राइट. इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा, इंटीग्रेशन ऑफ ओमेगा डी ओमेगा इज ओमेगा स्क्वायर बाय टू, लिमिट्स हो गई फ्रॉम ओमेगा टू ओमेगा नॉट, राइट. लिमिट्स अप्लाई कर देते हैं. व्हाट डू वी गेट फ्रॉम हियर? अल्फा थीटा माइनस जीरो इज इक्वल्स टू अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, दैट इज वी आर गोइंग टू गेट ओमेगा स्क्वायर बाय टू माइनस ओमेगा नॉट स्क्वायर बाय टू. सो दैट यू विल गेट अल्फा थीटा माइनस जीरो इज थीटा इज इक्वल्स टू ओमेगा स्क्वायर माइनस ओमेगा नॉट स्क्वायर बाय टू. आई हैव रिटन एज इट इज. जब ये टू इधर चला जाएगा, सो दैट आई विल गेट ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट स्क्वायर इज इक्वल्स टू टू अल्फा थीटा, और यू विल गेट ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल्स टू ओमेगा नॉट स्क्वायर प्लस टू अल्फा थीटा. एंड दिस इज द एक्सप्रेशन, दिस इज द थर्ड इक्वेशन ऑफ रोटेशनल मोशन, राइट. आपके पास थर्ड इक्वेशन ऑफ रोटेशनल मोशन आ गई, दैट इज ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल्स टू ओमेगा नॉट स्क्वायर प्लस टू अल्फा थीटा. ये तीनों इक्वेशन जो हैं, इनका जो डेरीवेशन है, that is quite an important topic, or we can say it is the most important topic of the chapter, so you need to practice it well. Now the next topic that we are going to study is moment of inertia. Now what do we mean by moment of inertia? So humne inertia padha hai, moment of inertia is denoted by I. humne inertia padha hai linear motion ke liye, right. jab bhi koi body linear motion karti hai, सो हर एक बॉडी की वो प्रॉपर्टी जिस प्रॉपर्टी के कारण वो अपनी स्टेट को चेंज होने से रोकती है. अगर वो बॉडी रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहेगी, वो उस फोर्स को अपोज करेगी जो उसके स्टेट ऑफ रेस्ट को मोशन में कन्वर्ट करना चाहता है. सिमिलरली अगर कोई बॉडी मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहती है. सो दैट प्रॉपर्टी ऑफ द बॉडी जिसके कारण वो किसी वो अपनी स्टेट को चेंज होने से रोकती है, उसको हम बोलते हैं इनर्शिया, राइट. वो केस था लीनियर मोशन के लिए. यहाँ पर जो बॉडी है दैट इज पजिंग अ रोटेशनल मोशन, सो हियर वी हैव टू यूज द टर्म मोमेंट हियर. एज आई हैव टोल्ड यू कि जब भी हम रोटेशनल मोशन की बात करेंगे तो वहाँ पर आपको ये टर्म ऐड करनी पड़ेगी, दैट इज द मोमेंट, राइट. तो मोमेंट का मतलब आप बेसिकली समझ सकते हो कि जो बात हो रही है वो रोटेशनल मोशन की या सर्कुलर मोशन की हो रही है. सो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैन बी डिस्क्राइब्ड एज द प्रॉपर्टी ऑफ दैट बॉडी जिसके कारण वो अपने आप को रोटेट होने से रोकता है, राइट. किसी भी ऑब्जेक्ट की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण वो अपने रोटेशनल मोशन को अपोज करता है, दैट प्रॉपर्टी इज सेट टू बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया एंड इट इज डिनोटेड बाय I here, right? We can say that the property of the body by the virtue of which it opposes the torque that is being applied on the body with an intention to rotate it, right? अगर किसी body पर एक torque apply किया जाए to rotate it, तो जब वो उस torque को oppose करेगी तो उस property को हम बोलेंगे moment of inertia. मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला भी होता है. पहले हम इसको मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए जो फॉर्मूला है वो डिस्कस कर लेते हैं. मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई इज इक्वल्स टू मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज इक्वल्स टू इट इज बेसिकली इक्वल्स टू द प्रोडक्ट ऑफ मास एंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर. मास और परपेंडिकुलर डिस्टेंस इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस और इसका होल स्क्वायर. इसको समझते हैं पहले. सबसे पहले हमने यहाँ पे एक रिजिड बॉडी जो है वो कंसिडर की. लेट अस कंसिडर अ रिजिड बॉडी हियर. रिजिड बॉडी क्या होती है वो भी हम जानते हैं. एक ऐसी बॉडी जिस पे आप कितना भी फोर्स अप्लाई कर दो उसके जो डायमेंशंस हैं या उसका जो शेप एंड साइज है दैट इज नॉट गोइंग टू बी चेंज्ड. यहाँ पे अगर मैं एक एक्सिस ड्रॉ करूँ, ये जो बॉडी है वो बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बनी है, राइट. मैंने मान लिया इन सभी का जो मास है, लेट इट बी m1 m2 m3 अप टू mn. एक बॉडी जो कि बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बनी है और उन सबका मास हमने मान लिया m1 m2 अप टू सो ऑन mn.
और उनकी अगर मैं डिस्टेंस मान लूँ इस एक्सिस से, इस एक्सिस के अराउंड हम मान लेते हैं कि कोई बॉडी जो है वो रोटेट कर रही है, तो जिस एक्सिस के अलॉन्ग वो रोटेट कर रही है वहाँ से उस इन पॉइंट्स की डिस्टेंस हमने मान ली R1, R2, R3 अप टू सो ऑन एंड RN, राइट। सो इस एक्सिस से हमने इन पार्टिकल्स की जो डिस्टेंस डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, उसको हमने R1, R2, R3 अप टू RN ये कंसिडर कर लिया। सो यहाँ से हमारे पास जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उसके लिए फॉर्मूला आ जाएगा, दैट इज अगर मैं पार्टिकल वन की बात करूँ, सो I1 इज इक्वल्स टू M1 R1 स्क्वायर, राइट। पार्टिकल वन का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो कितना हो जाएगा, I1 इज इक्वल्स टू M1 R1 स्क्वायर। सिमिलरली पार्टिकल सेकेंड का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा वो हो जाएगा M2 R2 स्क्वायर। एंड इसी तरीके से जो nth पार्टिकल है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारे पास आ गया MnRn स्क्वायर। सो वी कैन से दैट इस पूरी बॉडी का जो टोटल इनर्शिया होगा दैट इज इक्वल्स टू हर एक पार्टिकल का इंडिविजुअल जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उनके सम के इक्वल, राइट। ये कोई बॉडी जितने भी पार्टिकल से मिलकर बनी है, अगर मैं हर एक पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया को ऐड कर दूं तो उन सब का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा उन सब का सम हमारे टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया के इक्वल होगा, एंड दैट थिंग वी हैव रिटन हियर, राइट। सो यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देते हैं, सो दैट वी विल गेट M1 R1 स्क्वायर प्लस M2 R2 स्क्वायर प्लस डॉट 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 MnRn स्क्वायर, लाइक दिस वी हैव गॉट। और अगर हम इसको एक जनरलाइज्ड इक्वेशन के फॉर्म में लिखना चाहें सो वी कैन राइट इट एज MiRi स्क्वायर वेयर I इज इक्वल्स टू 1 to n, राइट, और वेयर n बिलोंग्स टू अ नेचुरल नंबर। सो इस तरीके से हमको किसी भी बॉडी का जो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो मिल जाएगा, एंड दिस विल बी द एक्सप्रेशन फॉर द टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द बॉडी। तो जस्ट बाय नोइंग द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द इंडिविजुअल पार्टिकल्स बाय विच द बॉडी इज फॉर्मड, उन सभी को अगर आप ऐड कर दोगे सो दैट यू विल बी एबल टू गेट द टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया, दैट इज I। अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया के डायमेंशनल फॉर्मूला की बात करें सो इट विल बी मास इन इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर। सो मास के लिए मैंने लिख दिया m, परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगी l और उसका स्क्वायर है, दैट्स व्हाई वी हैव रिटन स्क्वायर हियर, एंड टाइम z इज जीरो, सो दैट द डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ द मोमेंट ऑफ इनर्शिया विल बी ML² T₀। दिस विल बी द डायमेंशनल फॉर्मूला। अगर इसकी एसआई यूनिट की मैं बात करूं सो इसकी एसआई यूनिट हो जाएगी मास, मास की एसआई यूनिट होती है किलोग्राम, परपेंडिकुलर डिस्टेंस की एसआई यूनिट होती है मीटर, सो इसकी एसआई यूनिट हमारे पास आ गई kg m², राइट। सो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं हमारी डायमेंशनल फॉर्मूला एज वेल एज द एसआई यूनिट ऑफ द पार्टिकल। सो दिस वॉज ऑल्सो द इम्पॉर्टेंट टॉपिक फ्रॉम द पर्पस ऑफ अंडरस्टैंडिंग। यहीं से हमारे पास एक और टर्म आती है, दैट इज द रेडियस ऑफ गायरेशन। सो क्या होता है रेडियस ऑफ गायरेशन का मतलब वो समझते हैं। जनरली रेडियस ऑफ गायरेशन को डिनोट किया जाता है के से, राइट। सो रेडियस ऑफ गायरेशन बेसिकली क्या होता है सबसे पहले वो समझते हैं। सपोज आई हैव कंसिडर्ड अ रिजिड बॉडी, एक रिजिड बॉडी मैंने कंसिडर की, और ये जो रिजिड बॉडी है वो ऑब्वियसली बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बनी है। लेट M1, M2 up to MN बी द मास ऑफ द इंडिविजुअल पार्टिकल ऑफ बाय विच द रिजिड बॉडी इज फॉर्म्ड, राइट। लेकिन हमने पढ़ा है कि हर एक बॉडी में, हर एक रिजिड बॉडी में या इवन हर एक बॉडी में एक पॉइंट ऐसा होता है जहां पर उस बॉडी का पूरा मास इज सपोज टू बी कंसेंट्रेटेड, राइट। एक ऐसा पॉइंट जहां पर किसी भी बॉडी का पूरा मास जो होता है वो हम ये सपोज करते हैं कि वो वहीं पर कंसेंट्रेटेड है। तो इसके लिए भी मैं कंसिडर करता हूं कि इस रिजिड बॉडी में एक ऐसा पॉइंट होगा जहां पर उस बॉडी का पूरा मास कंसेंट्रेटेड होगा, एंड लेट दैट पॉइंट बी डिनोटेड बाय कैपिटल एम, लेट दैट कैपिटल एम इज द सेंटर ऑफ मास ऑफ द रिजिड बॉडी, राइट। आपको पता है सेंटर ऑफ मास इज दैट पॉइंट जहां पे किसी बॉडी का पूरा मास इज सपोज टू बी कंसेंट्रेटेड। अगेन हमने एक एक्सिस ड्रॉ की जिस एक्सिस के अलोंग हम देख रहे हैं उस बॉडी का रोटेशनल मोशन। सो इस एक्सिस से इस पॉइंट की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी
दैट विल बी कॉल्ड द रेडियस ऑफ गायरेशन. सो एक बॉडी जिसका हमने सेंटर ऑफ मास कंसिडर किया, इस एक्सिस से इस सेंटर ऑफ मास की जो दूरी होगी इसको हम बोलेंगे रेडियस ऑफ गायरेशन एंड इट इज डिनोटेड बाय कैपिटल के, राइट. सो एक सिंपल सी चीज, वहां पर जो पोजीशन वेक्टर हुआ कर रहा था या एक परपेंडिकुलर लेंथ हो रही थी, अगर परपेंडिकुलर लेंथ में सेंटर ऑफ मास के लिए ड्रॉ कर रहा हूं तो दैट परपेंडिकुलर लेंथ विल बी सिंपली कॉल्ड एज द रेडियस ऑफ गायरेशन, इट विल बी डिनोटेड बाय के हियर, राइट. ऑल्सो एक चीज आपको पता है, बाय द डेफिनेशन ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया दैट आई इज इक्वल्स टू समिशन ओवर एम आर स्क्वायर. यहाँ पे अगर मैं सेंटर ऑफ मास की बात करूं तो जो आपका m है वो कितना हो जाएगा, इट विल बिकम कैपिटल m, राइट, बिकॉज हम यहाँ पे सेंटर ऑफ मास की बात कर रहे हैं और सेंटर ऑफ मास पर पूरी बॉडी का मास कंसेंट्रेटेड होता है, तो यू हैव गॉट कैपिटल m here. ऑल्सो जो आपकी रेडियस ऑफ गायरेशन है, मतलब जो रेडियस है वो रेडियस ऑफ गायरेशन है, तो ये हो जाएगा k, एंड हियर द इनर्शिया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डिनोटेड बाय i here, राइट. यहां से अगर मैं के के लिए एक्सप्रेशन निकालना चाहूं, सो दैट यू विल गेट के स्क्वायर इज इक्वल्स टू अंडर रूट ऑफ आई बाय एम, सॉरी के स्क्वायर इज इक्वल्स टू आई बाय एम, और यू विल गेट के इज इक्वल्स टू अंडर रूट ऑफ आई बाय एम, राइट. हमारे पास के लिए एक्सप्रेशन आ गया, दैट इज अंडर रूट ऑफ आई बाय एम. ऑल्सो मुझे पता है I की वैल्यू, दैट इज समिशन एम आर स्क्वायर, सो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ K इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ समेशन एम आर स्क्वायर अपॉन में कैपिटल M आई हैव रिटन हियर. सो जस्ट वैल्यूज पुट कर देते हैं, समेशन ऑफ एम आर स्क्वायर इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, एक्सपांड कर दें अगर इसको तो हमारे पास हो जाएगा एम वन आर वन स्क्वायर प्लस एम टू आर टू स्क्वायर प्लस अप टू एम एन आर एन स्क्वायर, इसके होल अपॉन में कैपिटल M, दैट इज सभी का जो इंडिविजुअल मास होगा दैट विल बी इक्वल्स टू द टोटल मास एंड यू हैव रिटन इट लाइक दिस, राइट. सो दिस विल बी द एक्सप्रेशन फॉर द रेडियस ऑफ गायरेशन, दैट इज द के हियर. ऑल्सो अगर आप इसको थोड़ा सा और प्रिसाइजली लिखें, सो यहाँ से हम ये मान लेते हैं कि अगर उन सभी का जो मास है वो सेम हुआ, राइट, ये वो केस जब सबका मास अलग अलग होगा, लेकिन अगर सभी का मास सेम हुआ तो उस केस में क्या होगा, अगर हर एक पार्टिकल का मास सेम हुआ तो उस केस में ये जितने भी हैं वो सब m हो जाएंगे, हमने m जो है वो कॉमन ले लिया, आपके पास अंदर बच जाएगा r1 square plus r2 square plus dot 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 rn square एंड डिनोमिनेटर में आपके पास है m plus m plus m up to nth time, तो आपके पास आ जाएगा mn, m से m cancel और you will get this k is equals to अंडर रूट ऑफ आर वन स्क्वायर प्लस आर टू स्क्वायर प्लस डॉट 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 आर एन स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन. दिस विल बी द एक्सप्रेशन फॉर रेडियस ऑफ गायरेशन जब जो मास है हर एक पार्टिकल का वो सेम है, दैट इज इट इज स्मॉल एन, राइट. सो रेडियस ऑफ गायरेशन भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है. So that's all for today's class, students. In our next class, we will study some theorems that are related to the moment of inertia. So that's all for today. Thank you.